দূত কিশোর দেববর্মা, আপনাকে অনেক অনেক স্বাগত। শুনবো আমরা কিছু। প্রদ্যুৎ বিক্রম মাণিক্য দেববর্মন, কিরিট প্রদ্যুৎ মাণিক্য দেববর্মন বাহাদুর হলেন ত্রিপুরার রাজ পরিবারের বর্তমান প্রধান। কারো কাছে তিনি বুবাগ্রা, আবার কারো কাছে তিনি মহারাজা। ত্রিপুরার 186তম রাজা কিরিট বিক্রম কিশোর দেববর্মা এবং রাজমাতা বিভূ কুমারী দেবীর প্রথম পুত্র তিনি। 4 জুলাই 1978 সালে নয়াদিল্লিতে জন্মগ্রহণ করেন। মেঘালয়ের শিলংয়ে তার শৈশব কাটে। প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মনের বাবা কিরিট বিক্রম দেববর্মন ছিলেন 3 বারের সাংসদ এবং তার মা বিভূ কুমারী ছিলেন 2 বারের কংগ্রেস বিধায়ক, যিনি ত্রিপুরার রাজস্ব মন্ত্রী হিসেবে দায়িত্ব পালন করেছিলেন। যথারীতি তিনি বড় হয়ে ওঠেন রাজনৈতিক আবু। প্রদ্যুৎ মাণিক্যের সমস্ত কাজ আবর্তিত হয় একজন জনহিতৈষী এবং রাজনীতিক কর্মী হিসেবে। ত্রিপুরার আদিবাসীদের আর্থসামাজিক, অর্থনৈতিক ও সাংস্কৃতিক উন্নয়নকে ঘিরে রাজনৈতিক জীবনের প্রথম ধাপে তিনি ছিলেন একজন সক্রিয় ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেসের রাজনীতিবিদ। 2018 সালের লোকসভা নির্বাচনে তিনি ছিলেন তার বোন কুমারী প্রজ্ঞা দেববর্মার সক্রিয় প্রচারক। সেই সময়ে তিনি একটি আঞ্চলিক জোট গঠনেরও চেষ্টা করেছিলেন। 2019 সালে তিনি ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেস থেকে সরে আসেন। সেই সময়ে বুবাগ্রা প্রদ্যুৎ মাণিক্য এনআরসি মামলা দায়েরের বিতর্কের কারণে দলের সভাপতির পদ থেকে পদত্যাগ করেন এবং সক্রিয় রাজনীতি থেকেও বিরতি নেন। ত্রিপুরা রাজ্যে সিএ বিল প্রত্যাহার করতেও কার্যকর ভূমিকা পালন করেন বুবাগ্রা এবং তখন তিনি সমর্থন পেতেও শুরু করেছিলেন। কংগ্রেস সভাপতির পদ থেকে পদত্যাগ করার 3 মাস পর জনজাতিদের অধিকারের জন্য তিনি গঠন করেন ত্রিপ্রাসা ইন্ডিজিনাস প্রোগ্রেসিভ রিজিওনাল অ্যালায়েন্স পার্টি, যা অল্প দিনের মধ্যেই রাজ্যের অন্যতম প্রধান আঞ্চলিক রাজনৈতিক দল ত্রিপুরা মথা হিসেবে জনপ্রিয়তা অর্জন করে এবং দাবি তোলেন গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের। দল গঠনের 2021 সালে ত্রিপুরা উপজাতি এলাকা স্বায়ত্তশাসিত জেলা পরিষদ নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেন এবং সংখ্যাগরিষ্ঠতা নিয়ে এডিসির ক্ষমতা দখল করেন। বর্তমানে তিনি ত্রিপুরা রাজ্যের একজন সক্রিয় রাজনীতিবিদ। 2023-এর বিধানসভা নির্বাচনের প্রাক্কালে দাঁড়িয়েও বুবাগ্রা তার গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবিতে অনড়। প্রদ্যুৎ বিক্রম মহারাজা, দা ভেরি ফার্স্ট থিং আই ওয়ান্ট টু আস্ক ইউ, পুরে ত্রিপুরা মে আপনি ক্যাম্পেনিং কিয়ে হে, পুরা ত্রিপুরা মে আপ ঘুমে হে, সো হাউ ইজ দা জোশ ইন ত্রিপুরা ফর ত্রিপুরা মথা? সুদ্দাপা, সবসে পেলে গুড ইভিনিং টু অল অফ ইউ অল, গুড ইভিনিং। कोई आपको एड्रेस नहीं करता, मैं आपको एटलीस्ट हेलो तो बोल दो। आप लोग यहाँ में बाहर में वेट कर रहे हैं हमारे लिए। सबसे पहले मैं अपोलोजाइज, मेरा गला बैठा हुआ है, लेकिन जो आपका इंट्रोडक्शन है उसमें 3-4 पॉइंट्स थोड़ा सा इनएक्यूरेट है। पहला है कि मेरा नाम इतना लंबा नहीं है, वो किरिट मेरे फादर का नाम है। माय नेम इज प्रद्युत देव बर्मन माणिक्य, वो फैमिली का टाइटल है, मेरा नाम स्मॉल है। दूसरा है कि जो आपने पूरा कहानी बताया है, व्हेन यू आस्क मी दिस क्वेश्चंस, टाइम आने में मैं थोड़ा क्लैरिफाई भी करूँगा, क्योंकि थोड़ा सा कन्फ्यूजन है कहीं में। और
सिंस आपने मुझे कुरुक्षेत्र में बुलाया है, यू कॉल मी टू कुरुक्षेत्र. मैंने सुना था कि मेरे एंसेस्टर्स महाभारत में लड़े थे, वो त्रिपुरा के रॉयल फैमिली महाभारत में था, लेकिन आज मैं कुरुक्षेत्र में यहाँ में आया हूँ. तो शायद मैं आपका जो मिसअंडरस्टैंडिंग भी है कई हद तक आई विल ट्राई टू क्लैरिफाई, क्योंकि जिंदगी में सबसे खराब चीज आपको तब लगता है जब लोग आपको समझ नहीं पाते हैं, जब आप क्या बोलने की कोशिश कर रहे हैं और कोई क्या समझने की कोशिश कर रहा है. सो जो आपका क्वेश्चन था, हाउ इज द जोश, जोश इज वेरी हाई, बट जोश इज ऑल्सो वेरी कॉन्शियस दैट इस बार सबको, बंगालीज हो, टिपरासा ट्राइबल्स हो, मुसलमान हो, हिंदू हो, हम सबको बैठकर सबके सामने बैठकर एक सल्यूशन लाना पड़ेगा जिसमें ट्राइबल्स भी खुश रहे, बंगालीज भी खुश रहे, हिंदू मुसलमान क्रिश्चियन में भी प्रॉब्लम ना रहे. और ये सब तभी हो सकता है जब पॉलिटिशियंस, और मैं भी हूँ पॉलिटिक्स में, जब पॉलिटिशियंस जो भी अंडरस्टैंडिंग करे वो राइटिंग में करके पब्लिक को दिखाए दोनों तरफ से, और जब पब्लिक बोले ठीक है तभी हम आगे का रास्ता ले. सो जोश इज वेरी हाई बट द हार्ट इज वेरी क्लीन. आई लव माय स्टेट एंड आई लव माय पीपल इरिस्पेक्टिव ऑफ एवरीवन, एंड आई थिंक दैट द ओनली लॉजिकल वे ऑफ अस गोइंग अहेड इज दैट वी कीप आवर थानसा, आवर यूनिटी एंड वर्क टुवर्ड्स अ बेटर फ्यूचर फॉर ऑल. 2021 में त्रिपुरा मौथा का गठन हुआ है, इसके बाद से हम अगर बोलेंगे कि 2023 में विधानसभा चुनाव ये त्रिपुरा मौथा के लिए पहला चुनाव है, तो ये जो जीत है, जीत को लेके कितना उम्मीद कर रहे हैं आप? देखिए जैसे सुष्मिता ने कहा, आप कोई भी पॉलिटिकल पार्टी से पूछेंगे आप जीतेंगे, सब बोलेंगे जीतेंगे. आज तृणमूल है, मौथा है, बीजेपी है, सीपीएम है, शायद रामदास अठावले का पार्टी भी है यहाँ. अब आप सबसे पूछेंगे तो त्रिपुरा में 300 सीट निकल जाएगा, क्योंकि तो सब 60 के 60 जीत रहे हैं या 40 के 40 जीत रहे हैं. लेकिन ये सवाल जो आप मुझसे पूछ रहे हैं, कोई मुझे नहीं लगता सीरियस पार्टी जो है जैसे सीपीएम, कांग्रेस और मौथा बीजेपी, वो इस इलेक्शन में हारने के लिए निकले हैं. बहुत लोग निकलेंगे क्योंकि उनको वोट काटना है या उनको नेशनल पार्टी बनना है, तो एक वोट शेयर इतना आना पड़ेगा. लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि इस बार त्रिपुरा के इतिहास में पहली बार एक आंचलिक पार्टी सबसे ज़्यादा सीट लेकर आएगी. ये TUGS ने भी नहीं किया, ये INPT ने भी नहीं किया, ये IPFT ने भी नहीं किया. त्रिपुरा मौथा विल बी द फर्स्ट रीजनल पार्टी विच विल गेट द मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट्स इन द हिस्ट्री ऑफ त्रिपुरा. यहाँ पर दूसरे एक क्वेश्चन है कि बुबाग्रा का एक अलग सा क्रेज है, हमने देखा है, पेपर्स में भी देखा है, तो अगर बोलेंगे कि बुबाग्रा को देख के त्रिपुरा मौथा को पसंद करते हैं या फिर त्रिपुरा मौथा को देख के बुबाग्रा को लोग पसंद करते हैं? मोदी को देख के सब बीजेपी को वोट करते हैं, राइट? इंदिरा गांधी को देख के सब कांग्रेस को वोट करते थे. सुष्मिता आज ममता बनर्जी का नाम 20 बार ले लिया, वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी को देख के सब वोट करते हैं. तो मौथा छोटा पार्टी है, तो मैं लीडर हूं, तो मुझे देखकर वोट कर रहे हैं, नो प्रॉब्लम. लेकिन जब तक लीडर ईमानदार हो, उनका नियत अच्छा हो और उनके अंदर नफरत ना हो, तब तक आप लीडर को देख के वोट कर सकते हैं. लेकिन जीतने के बाद बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो MLAs निकलेंगे, जो नेताज निकलेंगे, उनको भी एक सर्टन लेवल ऑफ इंटेग्रिटी, ऑनेस्टी और क्लैरिटी रखना चाहिए. तो ये जो सवाल आपने है, आज ये मुझे देखकर वोट कर रहे हैं, लेकिन भविष्य में अगर मेरे नेता यहाँ में 2-3 हैं जिसको MLA का टिकट भी चाहिए फ्यूचर में, अगर आपने ठीक से काम नहीं किया तो मेरा छवि आपको कभी हेल्प नहीं करेगा. अंत में आपका क्या रिलेशनशिप रहता है अपने लोगों के साथ,
आप अहंकार नहीं दिखाओगे, आप ईगो नहीं दिखाओगे और आप एक अच्छा राजनीति सफा काम करने की कोशिश करोगे, तभी पब्लिक आपको सेकंड टाइम चुनेगी। फर्स्ट टाइम लीडर के इमेज में आप आ जाएंगे, सेकंड टाइम बहुत मुश्किल होगा। अभी थोड़ा चलिए जिस बारे में आपसे पूछना था कि क्राउड फंडिंग का जो कंसेप्ट आपने त्रिपुरा में इस बार पहले हमने देखा है, तो एक क्राउड फंडिंग बहुत जरूरी होता है, वो सच चुनाव के लिए बहुत जरूरी होते हैं। हमने देखा इंडिया में आम आदमी पार्टी पहले एक क्राउड फंडिंग का कंसेप्ट लिए थे, आपको कहां से वो इंस्पिरेशन या कहां से आपने अडॉप्ट किए ये क्राउड फंडिंग? नहीं नहीं, वो बराक ओबामा ने किया था 2008 का शायद प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, उसके बाद आम आदमी पार्टी ने किया, कन्हैया कुमार व्हेन ही फॉट फॉर द फर्स्ट इलेक्शन क्राउड फंडिंग किया। तो देखिए ऑल द रीजनल पार्टीज हमेशा दिल्ली जाते, कांग्रेस था तो INPT जाता था, TUJS जाता था, BJP है तो IPFT जाता है, और रीजनल पार्टीज गांव में बड़े बड़े बात करते हैं, ये होगा वो होगा इसको ये करेंगे, लास्ट मोमेंट में दिल्ली में जाकर पैसे के लिए अलायंस करते थे। मैं दिल्ली गया, अलायंस नहीं हुआ, तो मुझे लगा कि मैं तो अपना पैसा डाल रहा हूं, लेकिन अगर आपको एक सक्सेसफुल मूवमेंट करना है तो आप पब्लिक से मांगिए। और सुतपा मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं, आई विल टेल यू दिस, किसी ने 20 रुपया दिया कि किसी ने 40 रुपया दिया, किसी ने 500 दिया, किसी ने 1000 दिया, किसी ने 5000 दिया, लेके भी आपके पास आ गए, बच्चा पिगी बैंक लेकर आया। कल मैं मनु में था, एक 80 साल की बूढ़ी औरत स्टेज में आकर मुझे यहां में चुम्मा दिया और तब मुझे 500 रुपये दिया। तो ये एक अलग इमोशन है। और मैं यहां में फर्स्ट टाइम पब्लिकली आपको बोलना चाहता हूं, माय ओन आंट, मेरा खुद की पीपी महाराजा वीर विक्रम की डॉटर आज भी है, महारानी कच्छ, उनका हस्बैंड नहीं है, बचपन में उनका कभी संतान भी नहीं हुआ, फैमिली भी नहीं है, वो 85 की है, उन्होंने मुझे 10 लाख रुपए का चेक भेजा मेरे अकाउंट में, तो अच्छा भी लगता है। और आज तक शायद 5-6 हजार डोनर्स आ गए हैं और मेरा कलेक्शन 1 करोड़ से भी ऊपर आ गया। तो क्या लगता है कि ये आपका पार्टी है, आपने 20 रुपये दिया, आपने 100 रुपये दिया, बट आपको लगता कि मैं पार्टिसिपेट कर रहा हूं, ये पैसा ड्रग माफिया से नहीं आ रहा है, ये पैसा कॉन्ट्रैक्टर से नहीं आ रहा है, ये पैसा डेफिनेटली अदानी और अंबानी से तो नहीं आ रहा है। तो अगर हम सब ने ये दिया तो अच्छी बात है, लेकिन आई फेल्ट रियली बैड, मुझे दुख तब लगा जब हमारे त्रिपुरा के MP रेवती त्रिपुरा, उन्होंने मजाक उड़ाया, बोला राजा तो भीख मांग रहा है, ये भीख नहीं है, ये दक्षिणा है, ये किसी का प्यार है, किसी का आशीर्वाद है। पॉलिटिकली आप मुझसे डिसएग्री कर सकते हो, रेवती का पूरा अधिकार है, लेकिन जब कोई किसी को प्यार से कुछ दे रहा है, एक्सटॉर्शन नहीं कर रहा है, तो ये प्यारी है। और आप देखेंगे एक्सटॉर्शन तो हर टाइम होता, भगवान के नाम में होता है, पूजा के टाइम लोग घर के अंदर चले जाते हैं, रास्ता में रोककर चंदा डिमांड करते हैं, कोई भी चीज प्यार से श्रद्धा से अगर दिया जाए तो अच्छा है। तो ये क्राउड फंडिंग सिस्टम एक्चुअली ये इंग्लिश शब्द है, वेस्टर्न वर्ड है, लेकिन ये हमारे हिंदुस्तान के परंपरा में पहले से था कि श्रद्धा से आप कुछ किसी को दे दे और उसी से आप काम चलाए, तो यही मैंने किया। आपके जो तिपचा लैंड की जो डिमांड है, इसका जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो सोल्यूशन है, अगर आप थोड़े खुल के बोले, क्योंकि ग्रासरूट लेवल को वो उन लोगों को Article 2 और 3 शायद मालूम नहीं है, उसका कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन। देखिए मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, यहाँ में लार्जली नॉन तिपरासा क्राउड है, तो मैं खुली आई कैन टेल यू ऑल्सो, और इट इज गोइंग इन TV ऑल्सो। सोल्यूशन का मतलब क्या होता है? Article 2, 3 यूनियन टेरिटरी, सेपरेट स्टेट, Article 244A ऑटोनोमस स्टेट, Article 275, ये सब टेक्निकल बात है। आप मुझे बताइए, मैंने कहा है सल्यूशन, सल्यूशन का
हिंदी वर्ड मतलब क्या है? समाधान। मैंने कहा ये मेरा डिमांड है, आपको अगर लगता है कि आपके पास मुझसे ज्यादा अच्छा आइडिया है तो आप वो डिमांड हमें राइटिंग में दीजिए, हम लोग डिस्कस करेंगे। दूसरा बात, अभी आसाम के सीएम जो त्रिपुरा में है वो घुमा घुमा के बोल रहा है कि महाराजा तो त्रिपुरा को दो टुकड़ा करना चाहता है। मैंने पॉलिटिकल सेपरेशन मांगा, लेजिस्लेटिव सेपरेशन मांगा, ज्योग्राफिकल सेपरेशन नहीं मांगा। मेरा ग्रेटर त्रिपुरा लैंड, और एक ने कहा बांग्लादेश में है, आसाम में है, मिजोरम में है। मैंने कभी नहीं कहा कि मैं बांग्लादेश, आसाम, मिजोरम से जमीन चाहता हूं। कोई और बोल रहा था कि उसको बांग्लादेश नेपाल में इलेक्शन फाइट करना, मैंने नहीं कहा ये। मैंने कहा कि 36 गांव से 36 गांव है जो एडीसी से बाहर है, उसको आप इंक्लूड कर दीजिए और हमारा जो एडीसी है उसको ग्रेटर बना के, एक बड़ा बनाकर उसको इंक्लूड कीजिए। ये मैंने कहा था 36 गांव। लेकिन मेरे पास इतना फंडिंग भी नहीं है और मीडिया ने मुझे एक सांप्रदायिक इंसान बना दिया। मैंने आज तक, मैंने आज तक नहीं कहा कि बंगालीज को बांग्लादेश डिपोर्ट करो। मैंने आज तक नहीं कहा बांग्लादेशी गो बैक। मैंने आज तक नहीं कहा कि ये जो लोग आए हैं त्रिपुरा में इनको वापस कर दो। मैंने आज तक किसने कहा ये? जिसने ये कहा पताल कन्या जमात्या, वो आज बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट है। मैंने कहा जिसका जन्म हिंदुस्तान में हुआ है उनको रहना चाहिए, जो इंडिया में है, जो आए हैं कष्ट से आए हैं। मेरे फैमिली ने यहां में वो जनता पैलेस के सामने 1971 में, मेरी माताजी और मेरे फादर ने 50,000 लोगों को यहां में खाना दिया, कपड़ा दिया। मैं इनको क्यों खराब तरीके से देखो, नफरत से देखो? जिसने ये बोला वो बीजेपी में वाइस प्रेसिडेंट है। मैंने आज तक नहीं बोला चाकमा को सुप्रीम कोर्ट से पेटिशन डाल के एनआरसी का कि चाकमा को आप बाहर फेंक दो। मैंने कभी नहीं बोला। किसने ये बात बोला? बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट। आपने मेरे इंट्रोडक्शन में कहा एनआरसी पिटीशन। मैंने एनआरसी पिटीशन में क्या लिखा? दो पिटीशन है एनआरसी का, एक है मेरा और एक है टीपीएफ का जो बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट है। मेरे पिटीशन में मैंने कहा जो त्रिपुरा में है उनको रहना चाहिए, जिसका जन्म त्रिपुरा में हुआ है वो हिंदुस्तान के नागरिक है। भविष्य में जो हुआ था पहले अगर फिर से हुआ तो उसके लिए हमें एक पॉलिसी बनाना चाहिए। आज त्रिपुरा का जनजाति को क्या चिंता है? कोमिला में 1946 में रायट्स हुआ, यहां में आए 65 में हुआ, आए 71 में हुआ, आए, ठीक है, मैं भी हिंदू हूं, पूजा पाठ करता हूं, मैं आई कैन अंडरस्टैंड द हर्ट एंड द पेन ऑफ हाउ टू लूज योर होमलैंड। लेकिन मैं ये बोल रहा हूं कि लॉन्ग टर्म प्लानिंग तो किया जाए। आज शेख हसीना हिंदुस्तान की दोस्त है, हमारी फैमिली की भी दोस्त है, मेरी माता जी की अच्छी दोस्त है शेख हसीना। लेकिन ये मत भूलिए कि जब अमेरिका अफगानिस्तान से हटा, एंड आई एम टॉकिंग टू ऑल ऑफ यू ऑल, जिस दिन अमेरिका अफगानिस्तान से हटा 20 दिन के अंदर तालिबान आ गया। आज शेख हसीना है और वो हिंदुस्तान की दोस्त, वो पूरी जिंदगी नहीं रहेगी। अंडर करंट फंडामेंटलिज्म का आज भी है बांग्लादेश में। भगवान ना करे, ईश्वर ना करे, अगर कल शेख हसीना नहीं रहती है और बांग्लादेश में फिर से प्रॉब्लम होता है,
1.71 crore माइनॉरिटीज आज भी बांग्लादेश में है, और अगर फिर से प्रॉब्लम हुआ जो पहले भी हो चुका है तो लोग यहां में आएंगे, पहले से हमने हमारी आबादी ज्यादा है, तो ये सिचुएशन ना हो उससे पहले है कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन बनाकर हमारी जमीन, हमारी भाषा, हमारा धर्म, हमारा कानून को आप बचा दीजिए और आर्थिक इकोनॉमिक कंडीशन को बचाकर एक कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन लाइए। बहुत गलत बात है कि त्रिपुरा, जिसने अपने आबादी से 3 times ज्यादा लोगों को लिया और आज भी लिया है, हम को एग्जेम्प्ट नहीं किया गया है, लेकिन दूसरे राज्यों जिसने आज तक एक भी शरणार्थी को नहीं लिया, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल, सिक्किम, जिसने आज तक एक डिस्क्रिमिनेटेड माइनॉरिटी को भी जगह नहीं दिया, एक इंच जगह नहीं दिया, आपने कानून बनाया कि वो लोग को और आपको नहीं लेना है, लेकिन जिसने पहले से लिया उनको आपने फिर से ये एग्जेम्प्ट किया। मैं यही कहना चाहता हूं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, या फिर आप हमें बचाइए, या फिर सबको भी बोलिए रखने के लिए, क्योंकि हमने सबसे पहले ये बलिदान दिया है और अच्छा काम किया है, अब उनको भी करना चाहिए। और अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोलती है नहीं, तब आप हमको जवाब बताइए क्यों नहीं। एंड दैट इज द व्हाई रीजन व्हाई आई एम टॉकिंग अबाउट कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन। आई होप आई हैव मेड माय सेल्फ क्लियर, बट मैं जानता हूं कि इसके बाद भी लोग पूछेंगे यही सवाल 1000-2000 बार, लेकिन मैंने इसको क्लियर करने का पूरा कोशिश किया। आई होप अगर आप 5% लोग भी समझते हैं कि मैं क्या बोल रहा हूं, 5% भी, तो मुझे लगेगा कि आज का मेरा जो बोलना था आपको, मेरा कुछ अच्छा काम निकला। अदरवाइज पीपल आर जस्ट नॉट ट्राइंग टू अंडरस्टैंड, आई एम नॉट द प्रॉब्लम, आई एम द मोस्ट सेक्युलर compassionate, I love my Bengali friends, I love my Muslim friends, I have wonderful Manipuri friends, I'm quarter Manipuri myself, I love everyone, I am not communal, communal to wo log the jo yahan mein jhagda karte the, IPFT, road blockade karte the, yahan mein 1-1 lakh logo ka rally hota hai, kisi ke upar jhagda nahi hota, patthar nahi bheka jata, ADC में 2 साल में कहीं में भी किसी का दुकान में एक्सटॉर्शन नहीं हो, किसी को पीटा नहीं गया। मैंने अपने लोगों को बोला ये करने से तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, बंदूक का रास्ता से कुछ नहीं मिलेगा, प्यार से बात करो, आपका प्रॉब्लम बंगाली ट्राइबल है ही नहीं, हिंदू मुस्लिम है ही नहीं, आपका प्रॉब्लम है नेता लोग जिसने आपको बांटा है। और ये बात बहुत देर से मैं समझा, लेकिन सबके सामने मैं बोल सकता हूं वो लीडर कौन, वो व्यक्ति कौन, वो इंसान कौन जो एडमिट ना करे कि मुझसे भी भूल हुई होगी, लेकिन आज मैं उसको सुधारने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आपके पूर्व पुरुषों को देखेंगे या फिर आपके पिता और माता को भी देखेंगे तो वो त्रिपुरा पॉलिटिक्स में थे, वो लोग कभी ग्रेटर त्रिपुरा लैंड या फिर अलग से त्रिपुरा लैंड की डिमांड ही नहीं किया, तो अगर बोलेंगे कि आप किस चीज को देख के आपको लगा कि अभी मुझे त्रिपुरा की डिमांड करनी है। आई विल टेल यू समथिंग, ये जो क्वेश्चन पूछा जाता है मेरे माता मेरे पिता, जब मेरे फादर ने पॉलिटिक्स से त्याग लिया 1991, मैं शायद 13 साल का था, मेरी माता 1995 में उन्होंने पॉलिटिक्स ही छोड़ दिया, मैं शायद 18 साल का था, मैंने कभी उनका पॉलिटिक्स देखा ही नहीं और मैं उनके नाम में पॉलिटिक्स भी नहीं करना चाहता। मेरा आपको नाम है, आपको प्रॉब्लम जानते किस में प्रॉब्लम है शेषाद्री, राइट? आपको प्रॉब्लम मेरे डिमांड में नहीं है, आपको प्रॉब्लम है नाम में ग्रेटर त्रिपुरा लैंड। अगर ये नाम मैंने कुछ और दे दिया तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि मैंने अभी समझाया कि ये एक सोल्यूशन है। आपने अपना माइंड मेकअप कर लिया कि मैं किसी को बाहर करना चाहता हूं, खुद अलग होना चाहता हूं। मैंने कहा लेजिस्लेटिव सेपरेशन नॉट टेरिटोरियल सेपरेशन, राइट? लेकिन
प्रोपेगेंडा ऐसा हो गया है कि आपको लगता है कि ये जो पुराना जो पॉलिटिक्स था ट्राइबल और बंगाली का, वही प्रद्युत मानिकी कर रहा है। लेकिन मैं सोल्यूशन के बारे बात कर रहा हूं और मैं रिटन ओपन सोल्यूशन के बारे बात कर रहा हूं। मैं ये भी बोलने के लिए तैयार हूं, अगर कोई देता है इसको न्यूज़पेपर में छापना चाहिए, ये न्यूज़पेपर में आना चाहिए, सबको मालूम होना चाहिए कि क्या अंडरस्टैंडिंग हो रहा है। क्योंकि पब्लिक को धोखा देके हम लोग ज्यादा दिन नहीं बचेंगे। दिल्ली के नेता लोग आएंगे, लीडर्स विल कम फ्रॉम दिल्ली, लीडर्स विल कम फ्रॉम दिल्ली, आपको प्रॉमिस करेंगे, वो लोग तो दिल्ली चले जाएंगे। मुझे तो त्रिपुरा में रहना है, हमें तो त्रिपुरा में रहना है, तो पब्लिक को कब तक बेवकूफ बनाएंगे अब? लेकिन प्रॉब्लम क्या है, अगर हम इकोनॉमिक इंडिपेंडेंसी दे दे, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंसी दे दे, लैंड राइट्स दे दे, एनफोर्समेंट राइट्स दे दे, अपना कल्चरल लिंग्विस्टिक इंडिपेंडेंस दे दे, हम किसी के खिलाफ नहीं, वी जस्ट वॉन्ट अ फ्यूचर। और बहुत दुख लगता है, यू नो, जब भी मैं बात करता हूं सर्वाइवल ऑफ एग्जिस्टेंस का, सबको लगता है कि कोई गला काट रहा है। आप एक कम्युनिटी का आइडेंटिटी को अगर डाइल्यूट कर देंगे, जैसे सुष्मिता ने कहा, बराक वैली में और असम में बंगाली और एसमीज का प्रॉब्लम है, लेकिन इसमें आम आसमीज का प्रॉब्लम नहीं है, आम बंगाली का प्रॉब्लम नहीं है, वो पुराना पॉलिटिक्स चल रहा है। आई एम आस्किंग फॉर अ लेजिस्लेटिव सेपरेशन, इकोनॉमिक सेपरेशन एंड एनफोर्समेंट। आज कल कोई भी आकर हमारा जमीन में एनक्रोच कर ले, हमारे पास अधिकार होना चाहिए कि अगर आपने हमारा जमीन में एनक्रोचमेंट किया है तो उनको हटाने का हमारे पास पावर होना चाहिए। हम पुलिस के पास जाते, पुलिस कहता कि हम आपके बात नहीं मानेंगे। हम कोर्ट से ऑर्डर लेके आते, कोर्ट बोलता है कि ऑर्डर दे दिया, हम जाते लीजिए कोर्ट का ऑर्डर है, पुलिस बोलता हम नहीं काम करेंगे। तो हम इलेक्शन क्यों फाइट करते हैं एडीसी में, पब्लिक हमें वोट क्यों करता है? दीज आर फैक्टर्स। बहुत लोगों को मालूम नहीं है कि जो एडीसी में पावर दिया गया है वो हाथी का दांत है, सिर्फ दिखाने के लिए है। बजट एडीसी का 619 करोड़, पॉपुलेशन एडीसी का 35%, ज्योग्राफिकल एरिया 70%, 35% को 619 करोड़ मिलता है और पूरा स्टेट बजट है 26,000 करोड़, 2% ऑफ द इंटायर स्टेट बजट। पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट है एडीसी में, 1160 किलोमीटर रास्ता है एडीसी में, स्टेट गवर्नमेंट ने हमको 3,60,00,000 रुपया दिया रास्ता बनाने के लिए, मतलब 2 किलोमीटर का रास्ता। हमारे अंदर 1100 किलोमीटर, आपने 2 किलोमीटर का रास्ता दिया। तो ये सब फैक्टर्स है। कॉकबोरोक, कॉकबोरोक, वी वॉन्ट टू स्पीक कॉकबोरोक इन रोमन स्क्रिप्ट, लेकिन सीबीए सब, अभी बीजेपी का मैनिफेस्टो निकला, सब बोल रहे हैं कि वी वॉन्ट टू प्रमोट कॉकबोरोक। टुमोरो ऑल दीज यंग गर्ल्स एंड बॉयज, दे वॉन्ट टू अपियर इन सिविल सर्विस, यूपीएससी, आईसीएसई। किस लैंग्वेज में एग्जाम देंगे? नहीं, स्टेट गवर्नमेंट ने कहा है नॉट इंग्लिश, बांग्ला। तो बच्चे लोग फेल होंगे। अरे एक ऑप्शन दे दो ना, इंग्लिश, बांग्ला, देवनागरी, ऑप्शन दे दो, इनको चूज करने दो। आप ऑप्शन ही नहीं देते। बांग्लादेश और पाकिस्तान टूटा किसके लिए? भाषा के लिए। व्हेन पाकिस्तान इंपोज्ड उर्दू पंजाबी ऑन बांग्लादेश, प्लीज डोंट इंपोज लैंग्वेज ऑन अस। वी लव बंगाली लैंग्वेज, इट्स अ ग्रेट लैंग्वेज, बट लेट अस राइट कॉकबोरोक इन अ स्क्रिप्ट। इट कुड बी बंगाली, एनीवन वांट्स टू राइट बंगाली, नो प्रॉब्लम, बट लेट द ऑप्शन बी देयर फॉर इंग्लिश एंड देवनागरी ऑल्सो, नो प्रॉब्लम, ऑप्शन दे दीजिए ना। तो ये सब जेन्यून रीजंस हैं, लेकिन किसी के पास शहर में टाइम ही नहीं है ये सोचने के लिए कि गांव में हमारे दिल के अंदर क्या दुख दर्द है। सो
आई होप आपने ये अच्छा किया मुझे बुलाया, मैं आया हूं। आपने कितने बार फोन किया सुतप्पा? मैं कोई राक्षस नहीं हूं, आई एम नॉट अ राक्षस। मैं सिर्फ अपना पॉइंट स्ट्रांगली रख रहा हूं, अपना अधिकार मांग रहा हूं, किसी का अधिकार छीनने का बात ही नहीं कर रहा हूं। जो छीनने का बात कर रहा था, जो डिपोर्टेशन के बारे में बात कर रहा था, जो बिप्लब देव जो पुराने मुख्यमंत्री थे जिसने उसको बांग्लादेशी बोला, वो मैं नहीं, आज बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट पताल कन्या जमातिया है। ये सवाल आप उनसे जरूर पूछिए, क्योंकि आपने मुझसे इतने बार पूछा है, उनसे एक बार भी किसी ने नहीं पूछा, क्योंकि बीजेपी कंट्रोल्स मोस्ट ऑफ द मीडिया। As you always say that there is no king in the democracy. There is no king in India. There is no king in India. पर आप ये deny भी नहीं कर सकते कि आप त्रिपुरा की people के लिए आप बुबागरा है। So मेरे जो question है वो है कि इस 2023 election में, इस assembly election में, will the king be the king maker? ये सब king wing, मैं हाथी में आया हूँ क्या? आजकल आजकल जो किंग जैसा ड्रेस करता है ना, आप लोगों को एक रोमांटिक आइडिया है किंग का, पगड़ी लगाकर, मूछड़ लगाकर, तलवार लेकर। सिर्फ एक ही आदमी है जो महाराजा जैसा आजकल ड्रेसअप करता है, पीसी सरकार। ठीक है, आई एम टेलिंग यू, कौन बनाता है राजा को? शास्त्र में लिखा है ईश्वर बनाता है। ये मेरे पास वो ना शक्ति है ना मंशा है। इन अ डेमोक्रेसी द पावर लाइज विद द पीपल। हाँ, ये मेरा खुशकिस्मती है कि आज मैं इस पोजीशन में पहुंचा हूं, सबके प्यार से, स्पेशली हमारे गांव में जो बूढ़े महिला है, माँ है, गरीब लोग हैं, उन्होंने मुझे इतना प्यार दिया कि मैं आज इस मुकाम में पहुंचा हूं। I'm very grateful and I'm very humbled by their love. But I think eventually the people of Tripura are very intelligent. I keep on selling this, that there are the हमारे त्रिपुरा के लोग बहुत अच्छे, बहुत सिंपल भी हैं। और जो वेस्ट बंगाल से आके बताते, मैं आपको बोलता हूँ, हमारा यहाँ का खाना वेस्ट बंगाल से ज़्यादा अच्छा, आप हमारा हॉस्पिटैलिटी 10 times ज़्यादा अच्छा, हम लोग के लोग भी बहुत सिंपल, ईमानदार। सिर्फ प्रॉब्लम है हम लोगों को हमारे नेता के साथ, हमारे नेता लोग खुद का वजन नहीं जानते। आई थिंक दैट दिस इलेक्शन द पीपल विल चूज डिसाइसिवली एंड द पीपल विल हैव ऑलरेडी मेड अप देयर माइंड, बट दे विल ओनली डिसाइड एंड टेल द पीपल एंड वी विल कम टू नो अबाउट इट ऑन द 2nd of March। उस दिन ना रहेगा मोदी जी, ना रहेगा गांधी जी, ना रहेगा बुबागरा। उस दिन पूरा इंडिया बोलेगा त्रिपुरा ने डिसाइड किया, मोदी जी ने डिसाइड नहीं किया, बुबागरा ने नहीं किया, राहुल गांधी ने नहीं किया, ये त्रिपुरा के लोगों ने किया। एंड आई थिंक ये डिसीजन, किंग मेकर का डिसीजन, हमें त्रिपुरा के जनता के हाथ में छोड़ देना चाहिए। और 2nd March के बाद अगर कोई अलायंस में आप लोगों को जाना है, आप जैसे 42 सीट्स पर त्रिपुरा मौथा कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, अगर अलायंस में जाने तो किसके साथ जाएंगे और फर्स्ट प्रायोरिटी कौन रहेगा? अभी तो मुझे नहीं लगता कि मुझे किसी के संग अलायंस करना पड़ेगा, सच मत। अब हर पॉलिटिकल पार्टी तो बोलेगी 31 आएगा। और मैं इतना अलायंस वाला आदमी नहीं हूं, अभी तक शादी भी नहीं हुआ, वो भी अलायंस नहीं हुआ। वो मैं पूछने वाली हाँ। थी तो जिसने खुद ही अलायंस नहीं किया, आप बोल रहे सीपीएम के संग अलायंस करो, पूरा जिंदगी सीपीएम का पॉलिटिक्स रॉयल फैमिली के खिलाफ था। मैं कांग्रेस के साथ, मैं बहुत पसंद करता हूँ कांग्रेस को, आई लव राहुल गांधी एंड प्रियंका गांधी, लेकिन कांग्रेस 13 सीट पे फाइट कर रही है, आई डोंट थिंक देयर अ फैक्टर। मैं आ रहा था वहाँ में, वो कुछ प्रोग्राम हो रहा था, हाँ एडवाइजर हाँ। सुदीप मिला, सुदीप तो कलाकार आदमी है, उसने स्टेज से बोल दिया प्रद्युत विक्रम मानिक प्लीज कम हियर करके, मैं आ गया, उसने हक किया, अब सब फेसबुक में चला जाएगा, अलायंस हो गया, जोट हो गया। लेकिन मैंने, और तब पूजन मेरा अच्छा दोस्त है पीयूष, बोला महाराज आपने तो हमारा करियर खत्म कर दिया है। मैं आप सबको बोलना चाहता हूँ, उस मन से मैंने कहा मैं त्रिपुरा में शांति चाहता हूँ, बीजेपी हो, सीपीएम हो, कांग्रेस हो, जो भी हो, शांति चाहता हूँ। और रहा बात अलायंस का, अलायंस मैं उसी से करूँगा जो हमारे डिमांड को,
और मेरा डिमांड ट्रांसपेरेंट है, किसी के खिलाफ नहीं है, आई अगेन से इट, उसको अगर आप राइटिंग में सोल्यूशन देंगे, अगर आपका सोल्यूशन प्योर है तो हम बात करेंगे, वरना इस मन से मैं क्लियरली बोलना चाहता हूं आप सबको, और जो हमारे एमएलएज भी हैं जिनके अंदर थोड़ा सा मन होगा मैं मंत्री बन जाऊं, मैं उन सब एमएलएज को भी बोलना चाहता हूं, मैं ऑपोजिशन में ज्यादा बैठने के लिए आई वुड प्रेफर टू सिट इन द ऑपोजिशन देन एक्सटेंड सपोर्ट एंड बी अ पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट व्हिच डज नॉट ऑफर अ सॉल्यूशन, अ रिटन सॉल्यूशन टू अ कॉन्स्टिट्यूशनल डिमांड। बुबाकरा मतलब ही हम लोग समझते हैं या फिर बहुत सारे लोग ऐसे समझते हैं, बुबाकरा मतलब है ग्रेटर त्रिपुरा लैंड या फिर त्रिपुरा को दो हिस्सों में, आप नाम ऐसा कीजिए, नाम बदल के मोदी लैंड रख लीजिए, ओके ठीक है, व्हाटएवर, त्रिपुरा या सरदार पटेल लैंड, त्रिपुरा माथा का डिमांड रह चुका है कि ग्रेटर त्रिपुरा लैंड, तो 16 तारीख वोट, आपने वो एनसी देवबर्मा का त्रिपुरा लैंड वाज वायलेंट, वो बड़ा मुरा में हाथाई के तौर में हमारे दो जर्नलिस्ट को मारा गया, यहाँ में कितना झगड़ा हुआ मैंने देखा है, आप मेरा देखिए ना मेरा डिमांड, हम मंदिर में जाते हैं पूजा करते हैं, मैं हमेशा हर स्पीच में बोलता हूं नफरत मत करो, यहां में अस्तबल में बैठकर बंगाली मुसलमान क्रिश्चियन हिंदू के खिलाफ एक शब्द नहीं, इनफैक्ट प्रेस करता हूं, लेकिन मेरा क्या प्रॉब्लम है कि मुझसे पहले एनसी दे बर्मा आईपीएफटी ने जो डिमांड किया था वो एग्रेसिव और वायलेंट था, आज वो आपके मेमोरी में आ गया है और आपको लगता है कि ये जो मैं कर रहा हूँ इज अ वायलेंट, इट इज नॉट, नो, मेरा क्वेश्चन ये आपसे था कि जनजाति का वोट अब अगर आप कलेक्ट कर भी लेते हैं जो रेस्ट ऑफ बंगालीज हैं, बंगालीज विल वोट फॉर मी, कौन सी इशू को आप सामने रखेंगे, अरे मेरा मैनिफेस्टो देखिए, वी आर द फर्स्ट रीजनल पार्टी टू कम आउट विद अ मैनिफेस्टो, मैनिफेस्टो में 10,323 को सुष्मिता ने कहा 1,000 रुपीज पर मंथ, आज के दिन में 1,000 रुपए देकर आप मजाक उड़ा रहे हैं टीचर्स का, मैंने कहा कि हम लीगल सॉल्यूशन तो लेके आएंगे ही, क्योंकि टर्मिनेशन इलीगल था और सुप्रीम कोर्ट को भी मानना पड़ेगा कि ये टर्मिनेशन इलीगल था जहां तक मेरा सोचना है, सेकंड चीज वन टाइम पैकेज क्यों नहीं दे सकते, जब हम अपने रियांग शरणार्थी को वन टाइम पैकेज हमने दिया घर बनाने के लिए 1,80,000 और फिक्स डिपॉजिट 4,00,000 जो आप 5 साल के बाद निकाल सकते हैं, तो हम भी वन टाइम पैकेज 10,323 टीचर्स को दे सकते हैं, दैट इज वन पॉइंट, हर गांव में एम्बुलेंस सर्विसेज होना चाहिए, हमने कहा है कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर सिर्फ अगरतला में नहीं हर डिस्ट्रिक्ट में बनना चाहिए, हमने यूनिवर्सिटीज के बारे में बात किया है, हमने स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटीज के बारे में बात किया है, आज कोई भी पॉलिटिशियन ने हमारा स्टेट का नाम इतना गर्व नहीं किया जितना दीपा कर्माकर ने किया, जितना सोमदेव बर्मन ने किया, आज एसडी बर्मन ने हमारा नाम आरडी बर्मन ने ज्यादा ऊपर किया ना कि एनी पॉलिटिशियन, आज सचिन तेंदुलकर ने इंडिया का नाम पूरे वर्ल्ड में किया है, मैरी कॉम ने किया है, तो वी शुड प्रमोट स्पोर्ट्स पीपल, वी शुड प्रमोट म्यूजिशियंस because they have brought more glory to our country, तो ये मैंने कहा है कि एक म्यूजिक टास्क फोर्स होना चाहिए, एक स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी होना चाहिए, हमने कहा है सॉफ्ट स्किल बिल्डिंग होना चाहिए, हमने कहा है कि हर डिस्ट्रिक्ट में हर ब्लॉक में एक सोल्यूशन निकलना चाहिए जहां में हम अपने लोकल हैंडीक्राफ्ट रिग्नाई मेकिंग हो बैम्बू मेकिंग हो उसको प्रमोट करने के लिए और हम बायबैक करके हम मार्केटिंग करें ऑल ओवर द कंट्री, हमने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के बारे में बात किया, हमने टूरिज्म मैनेजमेंट के बारे में बात किया, सब लोग बोलते हैं कि त्रिपुरा एक छोटा सा स्टेट है कैसा अकेला सर्वाइव करेगा, तो क्या गोवा बड़ा स्टेट है, सिक्किम बड़ा स्टेट है, कैसे टूरिज्म डेवलप हो रहा है, आप हेल्थ टूरिज्म कीजिए, बांग्लादेश से इतने लोग चेन्नई जाते हैं, वेलोर जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, त्रिपुरा में वर्ल्ड क्लास हेल्थ टूरिज्म कीजिए, जो लोग आएंगे एक महीना रहेंगे यहाँ में पैसा खर्च करेंगे, वहाँ में आमदनी है, यहाँ में आके खर्च होगा, इकोनॉमी लोकली डेवलप होगा, आप टूरिज्म करना चाहते हैं तो क्या हर टूरिज्म पहाड़ और
बर्फ होता है क्या शिलोंग जैसे? ना, कान्हा, कॉबेट, रणथंबोर, यहां में इतने हमारे इंडिजिनियस एरियाज है जहां में लार्ज ट्रैक्ट्स ऑफ लैंड है, वहां में आप वाइल्ड लाइफ कीजिए, रणथंबोर जैसा कीजिए। यहां में अक्टूबर से लेके मार्च तक अच्छा मौसम रहता, लोग आएंगे। डुम्बुर है, नीर महल है, आज कौन है, सिद्धार्थ मल्होत्रा और कौन है, कियारा आडवाणी जैसलमेर में जाकर शादी कर रहे हैं। नीर महल यहां में पड़ा हुआ है, हम लोग हांस रख रहे हैं ऑक्सीजन के लिए। आप नीर महल को मार्केटिंग कीजिए ना, मैं तो रेडी हूं, मार्केटिंग कीजिए, वेडिंग डेस्टिनेशन कीजिए। सब जो कलकत्ता के मोटे मोटे मारवाड़ी हैं, पैसे वाले मारवाड़ी हैं, यहां में आएंगे, खर्च करेंगे पैसा, त्रिपुरा का नाम भी बढ़ेगा। रिलीजियस टूरिज्म, यहां में माता त्रिपुरा सुंदरी मंदिर है, और यहां में मंगल चंडी है, यहां में 14 देवता है, इसको आप प्रमोट कीजिए। ताज को इनवाइट कीजिए, मैरियट को इनवाइट कीजिए, बोलिए मैं आपको जमीन मुफ्त में दे रहा हूं, लेकिन आप यहां में 5 साल के अंदर होटल बनाइए और एम्प्लॉयमेंट जो होगा वो आप लोकल्स को देंगे। आप जो लोग पूरे बॉम्बे में पैसा कमाते हैं, वो लोग थाईलैंड जा रहे हैं, वो लोग अमेरिका जा रहे हैं, लंदन जा रहे हैं, त्रिपुरा आइए, 11 महीना पैसा बॉम्बे, दिल्ली, बैंगलोर, कलकत्ता में कमाएंगे और यहां में 10 दिन आकर वही पैसा खर्च करेंगे, हमारा फायदा होगा। तो ये जो बात है, ओहो छोटा स्टेट है, पैसा नहीं है, दिल्ली के ऊपर नीचे भीख मांग, नहीं, सिक्किम पैसा कर रहा है, गोवा कर रहा है, और बड़े बड़े स्टेट, कहां लिखा है कि बड़ा स्टेट ही रुपया कमा सकता है? उत्तर प्रदेश क्या रुपया कमा रहा है? बिहार में पैसा है, ये डेफिसिट स्टेट्स नहीं है। तो मेरे अंदर बहुत आइडियाज हैं, यूथ को प्रमोट कीजिए। यहां में यूथ को 6 बजे के बाद, आप बोलते नशा मुक्त, 6 बजे के बाद यूथ के पास कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है। मल्टीप्लेक्स खोलिए, शॉपिंग मॉल्स खोलिए, म्यूजिकल इवनिंग्स कीजिए। हम ला रहे हैं कुमार सानू को, 1995 में लास्ट हिट था। म्यूजिक फेस्टिवल्स कीजिए, ऋषिराज यू आर हियर, अरे करो ना, नया नया आइडियाज निकलेगा। लेकिन हम लोग क्या है, हम लोग समझते कि पॉलिटिशियन ही सब जानता है। इतना अच्छा एयरपोर्ट है, आपने महाराजा वीर विक्रम के नाम में एयरपोर्ट किया। हेमंत दा हमेशा बोलते हैं, हमने महाराजा के फैमिली को, मैंने महाराजा के फैमिली को सम्मान दिया, महाराजा के नाम में एयरपोर्ट किया। अरे रियल डेवलपमेंट तब होगा जब महाराजा वीर विक्रम के एयरपोर्ट में जब इंडिगो प्लेन लैंड करेगा और पायलट भी त्रिपुरा का होगा, तब रियल डेवलपमेंट होगा। आई वॉन्ट दैट सॉर्ट ऑफ डेवलपमेंट, लेकिन आपने मेरा ग्रेटर त्रिपुरा में मुझे फंसा दिया। हम जाएंगे ऑडियंस के पास, उससे पहले एक क्वेश्चन था आपसे। आपने बोला है कि पावर में अगर त्रिपुरा लैंड, सॉरी त्रिपुरा माता आते, ये देखिए ना, ये देखिए ना, त्रिपुरा माता अगर आते हैं तो 150 दिन में आप लोग जो काम करेंगे, तो 150 दिन में क्या, हाँ मैनिफेस्टो में जो आप लोगों ने बताया, तो 150 दिन में कौन सा काम आगे होगा और क्या होगा, वो फोकस क्या रहेगा? एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, क्योंकि आज के दिन ये, अगर मैं आपको, हमारे यहाँ में जो बुकुंगबारा है, बुकुंगबारा मतलब नाग चैप्टर, नारबुकुंगबारा, आज के दिन अगर हमने गांव में एम्प्लॉयमेंट किया, एडीसी पुलिस हो, हमारे वेमेन को आपने एम्प्लॉयमेंट दिया फॉर रीसा रिग्नाई मेकिंग, टूरिज्म, हॉस्पिटैलिटी, तो मैं आपको बोल रहा हूं, अगर आपने एम्प्लॉयमेंट जनरेशन किया तो किसी को पॉलिटिशियन के पास आकर रुपए नहीं मांगना पड़ेगा कि मेरे बच्चे को अच्छे स्कूल में एडमिशन दो, क्योंकि पैसा है, सैलरी मिल रहा है। किसी को अपने माँ बाप को हॉस्पिटल में जाने के लिए पॉलिटिशियन के पास पैसा मांगने के लिए नहीं आना पड़ेगा, किसी को नेता के पास रुपया मांगने नहीं आना पड़ेगा क्योंकि हमको स्कूटर चाहिए। त्रिपुरा में ये जो, आई एम सॉरी मानिक बाबू, बट मैं आपको पर्सनली आदर करता हूं, लेकिन एक बात है, कम्युनिस्ट ने हमको इतना गरीब रखा, और क्यों गरीब रखा, क्योंकि आपको 100 रुपए देकर पूरा दिन सीपीएम का फ्लैग हो, कांग्रेस का हो या मोथा का हो,
आपको 100 रुपए देकर पूरा दिन झंडा लगाकर वंदे मातरम टिपरा मोथाई क्लॉकथोंग लाल सलाम बोलकर पूरा दिन आपको बिजी रखे, क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है। जिस दिन एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो जाएगा ना, ये सब लोग हम नेता के घर के सामने लाइन लगाना बंद करेंगे, तब हमारा वैल्यू कम होगा, तभी रियल त्रिपुरा उन्नति करेगा। आपको डेमोक्रेसी में पॉलिटिशियन को भी लाइन में लाना पड़ेगा। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आपका विजन डॉक्यूमेंट, आई एम स्केयर्ड ऑफ विजन डॉक्यूमेंट, बट व्हाई कांट वी क्रिएट हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर? व्हाई आर पीपल फ्रॉम त्रिपुरा गोइंग टू वेलोर, चेन्नई, गुवाहाटी, सिल्चर फॉर ट्रीटमेंट? व्हाई कांट वी क्रिएट अ प्रॉपर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हियर? व्हाट डज एन अपोलो वांट? What does Fortis want? There are so many good doctors here. उनको कुछ करना है, उनको जमीन नहीं मिलता। मैं आपको बोल रहा हूं, आप लोग 6 डॉक्टर्स ले लीजिए, मैं परवाह नहीं करता हूं आप बंगाली हैं, मराठी हैं, कन्नडिका हैं, टिपरासा, कोई भी हो, आप अच्छा प्लान लेके आइए, मैं एडीसी में आपको जमीन देता हूँ, और अगर कहीं कोई बिल्डिंग पहले से ही पड़ा है जिसका कोई काम नहीं कर रहा, मैं वो भी आपको दे दूंगा, आप खोलिए, आई विल इवन ट्राई टू गेट यू फाइनेंस फॉर इट। बिकॉज जिस स्टेट का सिटीजन नागरिक को सिलचर या गुवाहाटी या बाहर जाकर अपना ट्रीटमेंट कराना होता है, वो स्टेट का क्या फ्यूचर है? So these are things, and 65-70% of Tripura is below the age of 35. 60% of Tripura is below the age of 30. And we are listening to the people who are 75 and 65 on how to develop India. These are the people who know what is better. हम लोग youth से youth को chance दीजिए ना। हम यूथ को अगर सामने नहीं रखेंगे तो स्टेट आगे कैसे बढ़ेगा? हम बोलते हैं यूथ को आगे रखो, लेकिन यूथ का काम क्या है? हमारा ऑर्डर सुनना। आई वॉन्ट टू मेक द स्टेट प्रोग्रेसिवली मोर यूथ ओरिएंटेड, बिकॉज द यूथ इज हु आर इन द मेजोरिटी टुडे। इट इज नॉट पीपल हु आर 50 एंड 60 एंड 65, इट्स पीपल हु आर बिटवीन 25, 20, 25, 35 हु आर द मेजोरिटी। सो शुड वी बी लिसनिंग टू देम, or should we be listening to those people who were youth in 1995? Bilkul amra audience er kache jabo, jodi karor proshno thake ami amader team member ke bolbo, ekebare shudhu apnar naam ebong shongkhepe proshno ta. Amar naam Prasenjit Dasgupta. Namaste. Constitution 244 article 6 schedule 1986 autonomous district council gothito hoy, তখন ত্রিপুরা মুখ্যমন্ত্রী ছিলেন নিপন চক্রবর্তী। 2023 যখন যদি আপনারা ক্ষমতায় আসেন তাহলে কি এডিসি কে আবার বৃদ্ধি করা হবে? আপনার প্রশ্নটা ঠিক করে বুঝিনি, যদি 2023 ক্ষমতায় আসে ত্রিপুরা মাথা তবে না? সংবিধানে 244 নং ধারায় ষষ্ঠ তফসিলে 1986 এ অটোনোমাস ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল গঠিত হয় আন্ডার আর্টিকেল আর্টিকেল 244 তাহলে কি এডিসি আবার নতুন ভাবে বৃদ্ধি করা হবে? এডিসি কা কোই এক্সপ্যান্ড হোগা কিয়া? হ্যাঁ, মানে বলা না 36 জো গাঁও হ্যায়, দেয়ার আর 36 ভিলেজেস which is outside the ADC should be included. मैं तो बोल रहा हूँ 36 गांव है भाई, सिर्फ 36 गांव, उसको आप ADC के अंदर ला दीजिए, that is the extension. And अगर ADC can be by notification extended or rescinded, so I have no problem. और जो आपने कहा ADC के बारे, मैं आपको थोड़ा सा ऐतिहासिक क्लैरिफिकेशन दे देता हूँ, आई विल गिव यू हिस्टोरिकल क्लैरिफिकेशन। इन 1940 एंड 42 महाराजा बीर बिक्रम एक्चुअली क्रिएटेड अ ट्राइबल रिजर्वेशन आफ्टर कमिंग बैक फ्रॉम अमेरिका। दैट रिजर्वेशन
is the basis of TTAADC. This was not visioned by Dipen Babu, Sukumar Sen Gupta. This was envisioned and demarcated by two gazette notifications in 1940 and 42, 41 and 42 by Maharaja Bir Bikram. And that law of Maharaja Bir Bikram remained in effect till 1974, till the Congress government changed those laws, and the sixth schedule is a correction of that repeal in 1974 and 86, 85. And definitely, I would like to include those 36 villages which are kept outside the ADC back into the ADC, because it would make it more cohesive and more contiguous. Dr. Bijoy, you take my blood pressure, then ask me the question in the palace. You take my blood pressure and then ask me the question in the palace. Apnar naam ta? Amar naam Tapan Lod. Namaskar Lod Babu. No, apnake o namaskar. Prothomei ami apnar khub prashongsha korlam je apni shundorbhabe posthapona korechen. Kintu amar mone ekta prashno jegeche. Oi jaygay jokhon apni bolchen je apni apnar dole boro dol hoye ashben ebar election. তখন আপনি কার সঙ্গে অ্যালায়েন্স করবেন তার জন্য একটা নীতিগত কথা বলেছেন, কিন্তু আপনার দল যখন বড় হয়ে আসবে তখন আমার কাছে অ্যাপারেন্টলি মনে হচ্ছে যে সিপিএম এবং বিজেপি কোয়ালিশন করা ছাড়া রাস্তা থাকছে না। আর তাই যদি হয় বা তেমন সিচুয়েশনের মধ্যবর্তী সিচুয়েশনও যদি হয়, আপনি যেটা চাইছেন political separation among economic separation, not geographical separation, not geographical separation, to shei khetre ekhane ekta alliance er ruprekha toiri kortei hobe, noile sarkar cholbe ki kore, ar apni ba ki outline e apnar je objective seta fulfill korben seta jodi ektu porishkar koren tale amra arektu bhalo bujhile. I'll tell you something. Lod Babu, right? Tapan Lod, yes. Tapan Lod, right? Lod Babu, I very clearly stated and very lovingly I state that I would rather sit in the opposition than sit in a cabinet. The same mistake IPFT made. IPFT made a mistake. Unhone galat kiya ki wo government mein baith gaye, mantri ban gaye, aur unhone जिस डिमांड से वो आए थे उन्होंने अपने लोगों के साथ विश्वासघात किया. आई वुड रादर सिट इन द ऑपोजिशन एंड नॉट बी अ पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट. और मैं और एक चीज करता हूं, सीपीएम, कांग्रेस और बीजेपी को एक संघ सरकार बनाने दीजिए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, क्योंकि मैं शुरू से क्लियर हूं कि मैं विदाउट राइटिंग में अपने लोगों को कागज में, सबको, अपने लोग में आप भी हमारे कागज में दिखाओ. पॉलिटिशियन को कोई विश्वास नहीं करता, कागज में दिखाओ आपका क्या सलूशन है. हमारा ये डिमांड है, मेरा तो क्लियर डिमांड है, कागज में दिखाओ. और अगर आपने दिखाया और हमको नहीं लगता है सेटिस्फैक्ट्री, तो हम ना सरकार में बैठेंगे ना मंत्री बनेंगे, और हम बाहर से ऑब्जर्व करेंगे कि आप त्रिपुरा को कैसे चलाते हो. क्योंकि आई एम नॉट, मुझे कोई लालच नहीं है मुख्यमंत्री बनने का, एमपी बनने का या कोई भी पॉलिटिकल पोस्ट लेने का, लेकिन मेरा 100% कमिटमेंट है कि जो हमारे गरीब लोग हैं, जो गांव में हैं, जिसने हमको प्यार दिया, आशा किया, मैं उनको धोखा देकर कुछ आज बोलूं और कुछ और कल करूं, ये मुझसे होगा नहीं. तो आई एम मेकिंग इट वेरी क्लियर. बहुत लोग बोलते हैं, उस दिन हेमंत विश्व शर्मा ने मुझे कहा आप पॉलिटिशियन नहीं है. मैं प्राउडली बोलता हूं मैं पॉलिटिशियन अब नहीं रहा. अब आई वॉन्ट टू हेल्प द पीपल एंड आई वॉन्ट टू डू समथिंग जिससे मेरे मरने के बाद
कोई तो बोले कि इसने कुछ अचीव किया. सो दैट इज माई अल्टीमेट एम. आई वुड रादर सिट इन द ऑपोजिशन विदाउट गेटिंग अ क्लियर ट्रांसपेरेंट अंडरस्टैंडिंग ऑन आर डिमांड. তার পরের প্রশ্ন মাইকটা যদি একটু এদিকটা নেওয়া যায়. নমস্কার বুবাগরা, আমি কৃষ্ণেন্দু, আমি আগরতলা থেকে. হাই কৃষ্ণেন্দু, হাউস ইউর জোশ? ফাইন স্যার. হাই, নট ফাইন, সরি, নট হাই, ফাইন. ফাইন. আপনি বলেছেন বাঙালিরা আপনাকে ভোট দেবে, তাহলে আপনার 99.9% জনসভা শুধু এডিসিতে, যাও এক দুইটা আগরতলা বা আমাদের এই এরিয়াতে হয়, তাতে কেন 99.9% লোক জনজাতি থাকে, বাঙালি কেন থাকে না? আমি আশা করব আপনি খুব ক্লিয়ার ভাবে উত্তরটা দেবেন. কৃষ্ণেন্দু, নো আই অ্যাল আনসার আপকা. আপ কো ইয়ে রিপোর্ট কাহাঁ সে মিলা? আমি একজন সাধারণ জনগণ. নেই নেই, সাধারণ বাট 99.9% জো মেরা জনসভা হোতা হে ও সিরফ ট্রাইবাল এরিয়াজ মে হোতা হে. ইয়ে ইনফরমেশন আপকো কিসনে দিয়া? আমি আই ক্যান, বিকজ ইউ নো হোয়াট, মে 46, মেনে 46 জনসভা কিয়া. 46 জনসভা মে 17 জনসভা মেনে এডিসি সে বাহার কিয়া হে. মে আবি মজলিশপুর সে रैली करके यहां आ रहा. ठीक है. अच्छा, सेकेंड क्वेश्चन, लॉजिकल क्वेश्चन. आई डोंट वॉन्ट टू डिस्प्यूट विथ यू. आई थिंक यू आर अ यंग मैन, यू डिजर्व टू आंसर मी द क्वेश्चन. टफ क्वेश्चन शुड बी आस्क. सेकेंड क्वेश्चन, 99.9% मेरे जनसभा में ट्राइबल्स आता है, आपने ये कहा, ये सर्वे आपको कहां से मिला? आपने हेड काउंट किया? ये र्यूमर है. मैं भी बोल सकता हूं कि बीजेपी के रैली में 99.9% हिंदू आते हैं, ट्राइबल नहीं आते. उनका सबका साथ सबका विकास क्या हुआ? मैं भी बोल सकता हूं कि तृणमूल के रैली में 99.99% मुसलमान आते हैं, मैं ये भी बोल सकता हूं. लेकिन ये तो पब्लिक का चॉइस है, किसी ने किसी को रोका नहीं. जब मैं कांग्रेस का प्रेसिडेंट था, खुमुलुंग में रैली किया, राहुल गांधी आए. आई डोंट नो बट आपके पास नंबर्स आर वेरी गुड, यू आर वेरी गुड इन मैथमेटिक्स. 78.95% ट्राइबल्स आए, 22.34% मुसलमान आए, 8.3% हिंदू बंगालीज आए, 1.1% मणिपुरीज आए, जो भी हो मैं बोल रहा हूं. ये कहां से नंबर मिलता है भाई? আমি আপনার একজন বিগ ফলোয়ার. নো আই নো বাট আই এম ট্রাইং টু টেল ইউ, এই নম্বর কহাঁ সে মিলতা হ্যায়? আই থিঙ্ক পিপল সাইলেন্টলি ভি সাপোর্ট করতে হ্যায়, লাইক ইউ সেড ইউ আর আ বিগ ফলোয়ার. আই ডিডন্ট নো, নাও আই নো. আই এম টেলিং ইউ সাইলেন্টলি ভি পিপল লোক ফলো করতে হ্যায়, পিপল সাইলেন্টলি অলসো ফলো. সমটাইমস পিপল আর স্কেড বিকজ প্রোপাগান্ডা হ্যায়. ইউ নো দ্যাট ডে মে রাহুল গান্ধী সে আই ওয়াজ স্পিকিং টু হিম এন্ড আই সেড, ইউ নো রাহুল, आपका इमेज को प्रोपेगेंडा करके पप्पू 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 बोल के सबने बिगाड़ दिया. डायरेक्टली मैंने राहुल को बोला और यहां में मुझे तो राक्षस बना दिया गया. अच्छा, पताल कन्या की रैली में बीजेपी के वाइस प्रेसिडेंट है, कितने बंगाली आते हैं? वो तो बीजेपी में है, कितने आते हैं? 98.45% नहीं, ये सब बात नहीं होता है, मिसअंडरस्टैंडिंग होता है. ये सब चीज में हमको नहीं पढ़ना है. मैं विश्वास करता हूं कि द बंगालीज विल सपोर्ट मी. आई बिलीव दैट द मुस्लिम्स विल सपोर्ट मी. आई बिलीव माय बुकुंगबारा पीपल विल सपोर्ट मी. आई बिलीव द क्रिश्चियंस विल सपोर्ट मी. द बुद्धिस्ट विल सपोर्ट. आई बिलीव द पीपल ऑफ त्रिपुरा विल सपोर्ट मी. एंड योर फर्स्ट क्वेश्चन विच यू गॉट रॉन्ग माई फ्रेंड, I have not done my rallies in 99.99 ADC areas because I've said 18 out of 46. So it should be roughly 65% or 70% of the areas, and 30 to 35% have been in general areas.
Thank you. I hope I've clarified it. Main directly answer karta. I hope you don't mind, but I've clarified it. একদম ছোট করে পেছন থেকে একটা প্রশ্ন। আপনার পরিচয়টা আগে দিবেন। আমার নাম জয়দীপ চক্রবর্তী। So very good evening, sir. My question is that, sir, if you are in power, then what is the investment plan for the unemployment? I just spoke about it. I just spoke about creating more job opportunities, especially in three or four key sectors. And I also, can I go a step further? You know, why education is very important as well? Definitely. Because if you see students from Nagaland, Manipur, Mizoram, Meghalaya, and even Assam now, you know why are they getting into jobs in Hyderabad, Bangalore, Bombay, Mumbai, Delhi, Calcutta? Because the education system has improved. And in order for us to compete with the rest of the world, it is very important for us to actually get basic, good education, communication skills. And the biggest unfortunate thing which has happened to states where we haven't, I'm not saying it because I want to do it from a political point of view. But today, if you want to get a job in a call center in Bangalore, which is a good paying job, or in Hyderabad, or if you want to get into a hotel management course or in the tourism industry, you want to become a nurse, you want to become in the health sector, it is extremely important for you to learn the English language. Now, that is where you get a higher salary. And it is very important for us to improve the basic English education in the entire state of Tripura and put special impetus. Today, there are various ways of improving livelihood, and that is directly linked to proper education. So I think that is one point which I hadn't said. And I spoke about health industry, I spoke about ADC police, I spoke about nursing colleges, I spoke about creating of tourism, I spoke about creating medical tourism, I spoke about religious tourism. One point I forgot, we are developing Bodh Gaya as Buddhist tourism destinations, right? Yes. Now tell me something, why not, we have so many Chakma people, we have so many Mog people, why not create a world-class Buddhist university where we teach people to do vipassana, meditation, and the values? People from Sri Lanka, people from Thailand, people from Burma, people from Japan, come and visit. Now, if we create a circuit while we connect us with Bodh Gaya, parts of Banaras and Tripura, it's a religious place. It's a historical place. Why not do that? So there are various ways of opening up an economy. It has to be government intervention, it has to be policy intervention, and it also needs public intervention. The only problem I see here is that most of the time, the interventions are not done by the people. You all are young, qualified people, you don't get a chance. Some secretary sitting in secretariat is making a policy. Some politician who does not even know how to read or write is saying okay and signing the file. That's what needs to be changed, my friend. Arkarur Prashna. Actually, sir, I appreciate all of your ideas. Whatever you're saying, like tourism sector development, like this Nirmal wedding proposed plans and all that thing. So, sir, last small question. That can we expect some more industries for generating employment in Tripura? Because I think this is the biggest issue. Absolutely. One of the other points is there's a backlog of 23,000 jobs. Now, either we tell the people very clearly that we do not have the money to give 23,000 jobs, and we as parties stop lying, or tell the people that this is a policy and this is how we are going to fill up at least 5 to 10,000 jobs every year. And this will be the success, and this will be the burn in our exchequer.
the biggest fact here is that we are not honest and sincere and transparent. Transparency is the most important criteria. And you know what? If I tell you today, my friend, I cannot give you a job, but I can give you an avenue. Let's assume that I can't give you a government job. But there is a policy of the government of India and in various states of Northeast where if you want to start your own business, a small scale industry, agar aapko coffee shop kholna hai, I can give you 30% subsidy on your entire investment. Suppose you need 10 lakhs. If this government gives you a 30% subsidy after you open, it is not a complete solution, but at least I have given you assistance. We have to create entrepreneurs as well. Definitely, sir. यही सबसे बड़ा question है. Government job किसी भी government के लिए 100% provide करना possible नहीं है. To being a government employee, अगर त्रिपुरा में employment generation के लिए हम लोग ज़्यादा जोर दे, तो I think that will be the very good for near future. Employment generation, मेरे दोस्त, तभी होगा जब हम आपसे directly बात करें. ना कि कोई IAS ऑफिसर जो आराम से सेक्रेटेरिएट में बैठा है, उनका कोई दोस्त महाराष्ट्र में है या केरला में है, उनके संग टाइप करके कागज में फिशरी का प्रोजेक्ट दिखाते हैं, कागज में स्किल बिल्डिंग का प्रोजेक्ट दिखाते हैं, कागज में दिखाते हैं कि हम बैम्बू इंडस्ट्री कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअली किसी को कुछ नहीं मिल रहा है. तो ये एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम होना चाहिए और इसमें एक यूथ इनिशिएटिव को हमको एक पार्टिसिपेटरी पॉलिसी होल्डर बनाना पड़ेगा. जब तक हम आपको सिस्टम में एक एक्टिव पॉलिसी होल्डर नहीं बनाएंगे और हम सिर्फ अनाउंसमेंट करेंगे, कुछ नहीं होगा. ये मैं चेंज करना चाहता हूँ. आर करोर प्रश्न ठीक है बार आमार मोने एक टा प्रश्न उनकी दीच्छे महाराजा. पहले इससे पहले मैं आपकी एक इंटरव्यू ली थी, तो उसमें मेरा एक क्वेश्चन था लास्ट में कि बुबाग्रा को कब हम देखेंगे शादी करने. तो आप कुछ देर पहले वेडिंग डेस्टिनेशन के बारे में बात किए थे. अप्रैल की महीने आ रहे हैं, शादी के महीने, और ये चुनाव का मौसम भी खत्म होने वाले. क्या होगा आपका आंसर? नहीं, शादी तो करना ही है दिस ईयर. ये साल तो शादी करना ही है. चलिए हम कोट करके रखते हैं. नहीं, कोट नहीं. अच्छा, आप घुमा घुमा के चलाइए हेमंत विश्व शर्मा से, क्योंकि लास्ट टाइम किसी ने बोला था घुमा घुमा के चलाओ. मैं बोल रहा हूँ घुमा घुमा के चलाओ. ये साल तो शादी करना ही है, लेकिन किसके साथ? आपके साथ नहीं. लेकिन इम्पोर्टेंट बात क्या है, मैं भी अकेला रहता हूँ. इतना बड़ा उजैंता पैलेस है, कलकत्ता में घर है, माँ राजमाता इज नाउ 79, मेरे पिताजी अब नहीं रहे, अकेला हूँ. मैं भी पूरा दिन पॉलिटिक्स करता हूँ और लोगों से मिलता हूँ, ट्रैवल करता हूँ. तो अब और तबीयत भी ठीक नहीं है, और मुझे लगता है कि एक जीवन साथी मिल जाए जिसके संग मैं अपने अच्छे दिन जो भी है बिताऊं, तो इट बी गुड. बिकॉज आई फील वेरी लोनली समटाइम्स. आई ऑल्सो फील दैट देर इज़ अ रिक्वायरमेंट. एक इंसान कभी अच्छा व्यक्ति नहीं बनता जब तक वो किसी और के साथ अपना सोच, अपना प्यार, अपना दिल के बात शेयर ना करे. एंड आई थिंक अब समय आ गया है कि मैं इलेक्शन के बाद सेटल डाउन कर लूँ. लेकिन एक इशू है, जो भी होगा उसको शी हैज़ टू लव डॉग्स. हाँ, शी हैज़ टू बी फॉन्ड ऑफ ईटिंग फूड, गुड फूड. आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ फूड. I love cooking, Mac. I love cooking myself. And she should be a simple girl. Ahankari nahi hona chahiye, humble hona chahiye, gurur nahi hona chahiye. I think the worst thing jo maine dekha hai royal families mein, raj parivar mein hai, ki palace aur gaon mein aur aam janta mein bahut difference rehta hai. Aur main nahi chahta hu ki koi kisi aise mahila se shaadi karu जो एक गैप बना के रखे. हम लोग सब एक हैं, और जितना आप हम्बल रहेंगे उतना आगे बढ़ेंगे, जितना अहंकारी होंगे उतना अलग रहेंगे. सो यस,
योर क्वेश्चन आप घुमा घुमा के चलाइए और इलेक्शन के बाद आई विल सेटल। चलिए कल से पहले अलायंस होगा कि नहीं होगा वो अलायंस हो जाएगा। पैलेस के सामने लाइन लग जाएंगे शायद। नहीं नहीं वो लाइन पहले से तैयार है। तैयार है ठीक है तब तो पीक से। बहुत सारे लोग ऐसे हैं हम लोग जब आपकी रैली कवर करने जाते हैं आपको सुनने नहीं आपको एक बार देखने के लिए महिला लोग लेडीज नहीं लोग वो नहीं वो बिकॉज वो अपने भाई अपने बुबागरा अपने बेटा अपना वो सब तो है ही अलग से इमोशन भी होते हैं ना। वो ऐसा नहीं है नोबडी मैं इतना बूढ़ा आदमी से कोई शादी नहीं करता जो है वो फंस गया है। चलिए अचिंतदा विल आस्क समथिंग बुबागरा वन लास्ट क्वेश्चन। Don't tell me to mimic Mithun. So 2023 is very important for you because you are going for two alliance. One is your personal life alliance and another one is you are going to build an government here, Tripura. So, hum log ye aasha aapse kar sakte hain ki ye kaun sa alliance pehle hoga? Ye shaadi wala alliance pehle hoga? या फिर ये गवर्नमेंट वाला अलायंस पहले होगा। अच्छा और एक बात है बुबागरा एक मिनट ये सीपीएम एंड कांग्रेस ये जोट हो रहा है ये अलग से अपने सीटों पे लड़ रहे हैं फिर आपका आपका 42 सीट में है बीजेपी का भी 60 में है 55 अलोंग विथ आईपीएफटी इट्स 60। आखिर में एंड में रिजल्ट के बाद आप किस शर्त पे किनके साथ अलायंस में जाएंगे ये भी आपने क्लियर कर दिया है पर यहां पर फैक्टर रहेगा अंकों का किसके पास कितना अंक आया है अल्टीमेटली गवर्नमेंट फॉर्म करना है गवर्नमेंट यहां पर चलना है तो आखिर में किस शर्त पे कोई आपको लिख के नहीं दे रहा है और आपके बिना गवर्नमेंट भी नहीं हो रहा है तब आपका क्या स्टेप रहेगा। आपका जो सवाल है अलायंस के बारे दोनों मेरे हाथ में नहीं है शादी का भी मेरे हाथ में नहीं वो इट विल डिपेंड ऑन द गर्ल एंड गवर्नमेंट भी मेरे हाथ में नहीं इट डिपेंड्स ऑन द पब्लिक। लेकिन मैं आपको एक बात अच्छी तरीके से आई मीन आई एम टेलिंग यू ये कि अलायंस नंबर शर्त ये सब मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ जो पावर का खोज में है मैं अधिकार के खोज में I am here to give rights. And आप सबको मैं एक बात बोलना चाहता हूं Everybody dies. सबको एक दिन ईश्वर के पास जाना पड़ता है जब मैं जाऊंगा और मेरा तबीयत भी ठीक नहीं है जब मैं जाऊंगा और किसी दिन भी जा सकता हूं ये भगवान के ऊपर है तो मैं ये राजबाड़ी तो लेके नहीं जाऊंगा मैं ये पैसा तो लेके नहीं जाऊंगा हाथी का दांत सोने की थाली तो लेके नहीं जाऊंगा मैं एक ही चीज ऊपर ले जा सकता हूँ अच्छा नाम वो ना माँ आपको दे सकता है ना पिताजी आपको दे सकता है वो आपको खुद कमाना पड़ता है और मेरा अच्छा नाम तभी होगा जब मैं अपने लोगों को थकाई नहीं करूँगा धोखा नहीं दूंगा तो पीपल मे लव मी सम पीपल मे हेट मी But you have to admit that you cannot ignore me or you cannot call me a person who is corrupt or not sincere. I am sincere. I may not agree with you, you may not agree with me, but at least I also think as much as mera bhi ek raay hai, you have a right to your own opinion. Let us sit in the table. Aap apna point of view dijiye. मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू देता हूं मैं आज और एक स्टेप आगे ले जाता हूं मेरा डिमांड है ग्रेटर त्रिपुरा लैंड का बीजेपी में तो बहुत बहुत विद्वान है उनको बोलिए कि अपना पॉइंट ऑफ व्यू राइटिंग में देने के लिए कांग्रेस में भी बहुत बहुत विद्वान है चिदंबरम जी जयराम रमेश बहुत बहुत इंटेलिजेंट लोग हैं आप भी राइटिंग में दीजिए हम लोग ये जो आप देंगे राइटिंग में आपको क्या लगता अच्छा है बीजेपी को क्या लगता अच्छा है जितेंद्र बाबू सीताराम जेएनयू के तो बहुत बहुत इंटेलिजेंट लोग हैं आप राइटिंग में दीजिए हम सबको दिखा देते हैं पब्लिक कर देते हैं न्यूज़पेपर में पब्लिश कर देते हैं आपके टीवी चैनल में पब्लिश कर देते हैं ये उनका ऑफर है उसके बाद हम लोग बात करेंगे लेकिन
बंद दरवाजे में चुपचाप कोई भी अग्रीमेंट नहीं होगा. दैट इज माई क्लियर पोजिशन. बिल्कुल. इस मंथ से जो लास्ट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए. और एक आई हैव अ क्वेश्चन. और या हेलो बुबाग्रा, दिस इज पितुल फ्रॉम अगरतला. पितुल, PITUL. PITUL. पितुल. सो आई हैव बीन फॉलोइंग यू फॉर अ लॉट ऑफ डेज, इवन फ्रॉम योर विपासना पोस्ट टू द लास्ट. आई डू अ लॉट ऑफ विपासना. या या, टू द लास्ट इंटरव्यू विद राजजीत. सो यू हैव ऑलरेडी सेड अबाउट योर वेडिंग प्लान्स. इज देयर एनी प्लान टू गो टू लोकसभा? नहीं यार. Because you one of the you are one of the best orators that I believe Tripura has, and all of the people here will believe that. Really? Yeah. मुझे तो नहीं. Yeah, I think if you do a live vote, everybody will clap. You see the claps. I don't know oration के लिए तो नहीं, but Rebati is there ना. No. मैं Rebati को कैसे dislodge कर सकता हूँ? उसके पास तो जनप्रियता है. And I'm not interested, frankly. I have changed. You know, आपने विपासना के बारे बात किया. In 2019, there was to be एक old lady, Peggy Martin. अभी भी आप मेरे Facebook के post में देखेंगे. She looked after me. वो नहीं रही. और you know, people change. एक time मुझे भी लगता था मैं MP बन जाऊं. एक time मुझे भी लगता था minister पूरा बन जाऊं. अब मुझे लगता है कि मुझे ये सब नहीं करना है. मैं इसमें इंटरेस्टेड हूं ही नहीं. जिंदगी में मेरे माताजी भी एमपी थी, फादर भी थे, लेकिन अचीवमेंट क्या है? अचीवमेंट वही है जो आप खुद के पोस्ट से नहीं अचीव कर सकते हो. अचीवमेंट वही है जब लोग बोलते हैं कि यू हैव डन समथिंग फॉर अस. So I want to achieve something. I want to show result for the people. And MP banke wo Delhi mein Khan Market mein ghumte rahunga. Har time to Lok Sabha mein house adjourned hota hai. Agar kuch karna hai to politics ko bhi chhod ke yahan main ek university bana diya, school bana diya, hospital bana diya, women ke liye kuch kar diya, hamare musicians ke liye kuch kar diya. I am very fond of football and cricket and sports, athletics, UFC, MMA. Unke liye kuch kar diya. Shayad ek meditation center hi bana diya. I think I will like to do things like that. Politics mein jo aapko lagta hai na bahar se glamour hai, wo andar mein itna nahi hai. Ye sab khokhla hai. Asli khushi aapko tab milega jab aap logo ko kuch denge aur log bhi bolenge haan isne kuch diya hame. So yeah, Lok Sabha, I don't know. I don't think so. I think no, absolutely not. Maybe you will see me more as a philanthropist, entrepreneur, and someone who will do public service, not even social service, because social work is also political work. People have a lot of NGOs which do political work. Haan, Rishi Raj? So I would rather do more public service than political service. I can be a part of a policy planning, huh? And we can. I have a hotel in Shillong. I would love to do it here. I would love to promote tourism. I have a lot of friends. I would like to sit down with you and do a gupshup for 2-3 hours without waiting and seeing is bande ne is contractor se kitna rupya liya, usne us engineer se kitna rupya khaya, wo wahan se ye worker ne usko pita. I don't like all these things. I want to do something which will actually show benefit for the common people, not for political people. Rock. You're a drummer? Mm-hmm. Dumur mein karo. छब्बी मुरा में करो. आई विल बी मोर देन हैप्पी. आई विल बी वेरी हैप्पी. म्यूजिक फेस्टिवल अगेन, गोवा, उत्तराखंड, जीरो फेस्टिवल इन अरुणाचल प्रदेश. अगेन दैट्स टूरिज्म. यू क्रिएट अ कैलेंडर, यू क्रिएट अ सर्किट, एंड यू इनवाइट द बेस्ट म्यूजिशियंस फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड. एंड दिस इज व्हाट द यंगस्टर्स वांट टू डू.
And I agree with you. I think that's what I'm saying. Again, sir, aap log yahan mein seniors log hain. Lekin I think what musicians, what R.D. Barman, what Sorbi, what Paramita, what Asha Bhosle, what Somdev Barman, Sachin Tendulkar, Deepa Karmakar, Mary Kom have done for India, Sunil Chhetri has done for India, no politician has done. And it is very important for us to create this because that's how our state gets a good name. In fact, India is not a superpower because we have more tanks. India is not a superpower because we have more fighter planes or nuclear bombs. We are a superpower because our music is loved by all over the world, our Bhangra music, our folk music. We are a superpower because Bollywood or the South Indian film industry is big all over the world. Usko bolte hain, we are big because our food, whether it is Ilish or whether it is Wahan Mosdeng or whether it is butter chicken or tandoori, it is famous all over the world. And that is the real power. That is called soft power. And that soft power is far better than having bombs and guns and, you know, tanks. I think it is very important to promote our soft power, our cultural power, our youth power, because Korean music, BTS, K-pop is another example why Korea has become so big, because it's soft power. People identify today with a country because of its music. So we have to promote all this. I think it is very important for our self-esteem also. Hamara atma samman bhi badhta hai, self-respect bhi aata hai. And I think that is the way Tripura can go ahead compared to all the states in the Northeast. Thank you, Maharaj, for your time. Aapka itni busy schedule mein se aap samay nikle hum logo ke liye. Bahut bahut shukriya. Thank you, Sudhapa. Iske saath Vidhan Sabha chunav ke liye aapko bahut sari best wishes. Aap kaam karte rahiye aur hum news karte rahe aapke. Aap news karte rahiye aur ye mic kisi aur ke samne bhi ghuser dijiye. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you for being so patient. Belaino ham bhai. Thank you, dhanyawad. Aur kaham. সে সঙ্গে অডিয়েন্সটা রয়েছেন তাদের উদ্দেশ্যে খানিকটা বলার রয়েছে আমাদের এই কনক্লেভটি কুরুক্ষেত্রে 2023 আজকের এই কনক্লেভটি আমরা এখানেই শেষ করছি তবে আমাদের যে দুজন গেস্ট ছিল কংগ্রেস থেকে এবং বিজেপি থেকে তারা এই কনক্লেভে আসতে পারবেন না বলে আমাদের কনক্লেভটি এখানে শেষ করছি কংগ্রেসের তরফ থেকে বলা হয়েছে যে তারা এই কনক্লেভে আসতে কমফোর্টেবল নয় এবং বিজেপির তরফ থেকে যিনি ছিলেন তিনি কেন আসতে চান না সেটা পার্টি দলই ভালো করে বুঝবেন তবে যারা যারা অডিয়েন্সটা ছিলেন এতক্ষণ ধৈর্য সহকার এখানটাই ছিলেন তাদেরকে সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ থ্যাংক ইউ এভাবেই সাপোর্ট করতে থাকুন কুরুক্ষেত্র 2023 কে আপনাদের সঙ্গে আবারও